काफी सारे दोस्तों ने मुझसे एक सवाल पूछा कि पंखा धीरे क्यों चलता है, जो सीलिंग फैन लगा हुआ होता है ना वो धीरे क्यों चलता है और कई बार उसमें आवाज भी आती है। तो इसका क्या कारण है? देखिए, पंखा चाहे वो आपका सीलिंग फैन हो, चाहे वॉल फैन हो, चाहे आपका एग्जॉस्ट फैन क्यों ना हो, उन सब में आवाज आती है और वो भी एक टाइम पे धीरे चलने लग जाते हैं। तो उन सब का क्या कारण है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप करे देखिए, अंत तक देखिए, अंत में कीजिएगा वीडियो को लाइक, क्योंकि आपका लाइक ही मेरी मेहनत का फल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ चीजें मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। चाहे आपका पंखा हो या कोई भी मोटर हो, चाहे कूलर की मोटर क्यों ना हो, आपका एग्जॉस्ट फैन की मोटर क्यों ना हो, मोटर की बात करते हैं यहाँ पे। पंखा भी एक मोटर ही होता है, उसमें 4 पत्तियां लगी हुई होती है, इसलिए वो पंखा हो जाता है, हवा देने लग जाता है। और कूलर भी हवा देता है, उसमें भी एक मोटर होती है। तो हम मोटर की यहाँ पे बात करते हैं, पंखे का अपने आप आपको समझ में आ जाए। कोई भी मोटर हो उसमें 2 तरह की वाइंडिंग होती है, एक रनिंग वाइंडिंग और एक स्टार्ट वाइंडिंग। दोनों ही वाइंडिंग होती है। 2 वाइंडिंग के बगैर वो पंखा काम ही नहीं करता, कोई भी मोटर काम नहीं करती। 2 तरह की वाइंडिंग में 4 वायर निकलती है, हमेशा ध्यान रखिए, क्योंकि अगर वाइंडिंग घूम के आ रही है तो पहला सिरा यहाँ पे रहेगा, फिर घूम के आएगी तो दूसरा सिरा यहाँ रहेगा। पंखे में आपने देखा होगा, किसी भी मोटर में देखा होगा, एक वाइंडिंग होती है आगे पीछे, या आप यूं समझ लीजिए कि ऊपर एक वाइंडिंग होती है, नीचे एक वाइंडिंग होती है। कहने का मतलब यह है कि बिना कैपेसिटर के कोई भी मोटर नहीं चलती। कैपेसिटर लगाने के बाद ही मोटर चलती है, क्योंकि उनमें 2 वाइंडिंग होती है, रनिंग और स्टार्ट, 2 वाइंडिंग होती है, और उसमें कैपेसिटर लगाने के बाद ही वो रनिंग करता है। इसलिए रनिंग करने के लिए उसमें कैपेसिटर लगाना बहुत जरूरी है। अब वो डिपेंड करता है कि आपके कैपेसिटर और आपकी मोटर दोनों की पावर और उनकी कैपेसिटी के हिसाब से कितने MFD का, मतलब कि कितने पावर का कैपेसिटर उसमें लगेगा। अब देखिए, MFD जो है वो टेक्निकल भाषा होगी, MFD जल्दी समझ में नहीं आएगा। आप यूँ समझ लीजिए कि कितने पावर का कैपेसिटर उसमें लगेगा। नॉर्मली जो पंखे होते हैं सीलिंग फैन, उसमें 2.5 से 3.25 का कैपेसिटर लगता है। MFD भी बोल दीजिए या पावर समझ लीजिए, 2.5 पावर का या 3.25 पावर का कैपेसिटर उसमें लगता है। वहीं पे अगर आपकी कूलर हो तो कूलर में आपके 5 MFD यानी कि 5 पावर का या 6 या 8 पावर का कैपेसिटर लगता है। अब डिपेंड करता है कि आपकी मोटर कितनी बड़ी है कूलर में। अगर वो पावर कैपेसिटर अगर वीक हो जाता है कुछ दिनों के बाद में, कुछ सालों के बाद में, या कुछ महीनों के बाद में, तो उसके वजह से आपके पंखे की यानी आपके मोटर की स्पीड धीरे हो जाती है। तो उस केस में आपको वो कैपेसिटर चेंज करना पड़ेगा, तो आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। क्योंकि वो कैपेसिटर वीक हो गया ना, इसलिए स्पीड धीरे हो गई है, वो आपको चेंज करना पड़ेगा। कुछ लोग उस कैपेसिटर को सेल भी बोलते हैं। अब यूँ समझ लीजिए कि वो सेल वीक हो गया है, इस वजह से आपकी मोटर की स्पीड धीरे हो गई है, आपको वो चेंज करना पड़ेगा। जैसे आप उसे चेंज कर देंगे, नया लगा देंगे, तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो ये होता है आपकी पंखे की या किसी भी मोटर की स्पीड कम होने का कारण। उम्मीद है आपको यहाँ पे समझ में आ गया कि अगर स्पीड कम है तो आपको कैपेसिटर यानी कि सेल, और जिसे हम कंडेंसर भी बोलते हैं, अब वो खराब होने की वजह से या वो वीक होने की वजह से आपके पंखे की, कूलर की, एग्जॉस्ट फैन की स्पीड धीरे हो जाती है, और उसे अगर आप चेंज कर देंगे तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी। और ये हर मोटर में होता है। अब देखिए, यहाँ पे एक और चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि किसी एग्जॉस्ट फैन के अंदर कैपेसिटर लगा हुआ नहीं होता है। ज्यादातर जो 6 इंच के 8 इंच के एग्जॉस्ट फैन होते हैं छोटे वाले, उनके अंदर कैपेसिटर नहीं लगा हुआ होता है। और बाकी उससे बड़े जितने भी एग्जॉस्ट फैन आते हैं उन सब में कैपेसिटर आपको मिलेगा। यहाँ तक कि पानी की मोटर में भी आपको कैपेसिटर मिलेगा। यहाँ तक कि समरसेबल जो मोटर होती है ना, जो टंकी के अंदर डाल के रखते हैं, पानी में डूबी हुई रहती है, यहाँ तक कि आपके बोरिंग के अंदर भी कैपेसिटर होते हैं, उसमें ऊपर लगे हुए होते हैं। बोरिंग हमारी खड्डे में लगी हुई होती है, उसमें 2 कैपेसिटर लगे हुए होते हैं, एक रनिंग कैपेसिटर और एक स्टार्ट कैपेसिटर। स्टार्ट कैपेसिटर मोटर को स्टार्ट करने का काम करती है, रनिंग कैपेसिटर उसको रन कराती है, घुमाती रहती है, धक्का देती रहती है, घूमती जा। तो कैपेसिटर का काम भी ये होता है। तो उम्मीद है आपको यहाँ पे समझ में आ गया कि आपका पंखा धीरे क्यों चलता है। चाहे आपका वो कूलर का पंखा हो, एग्जॉस्ट पंखा हो या वॉल फैन हो, वो इसी कारण से धीरे चलता है। अब बात कर लेते हैं पंखे में आवाज क्यों आती है। अब पंखा कोई भी हो, आपका सीलिंग फैन हो, कूलर का पंखा हो, एग्जॉस्ट पंखा हो, या आपका वॉल फैन हो, वॉल पंखा हो, दीवार वाला पंखा हो, इन सब में आवाज आती है। एक टाइम पे आवाज आने लग जाती है कुछ कारण की वजह से। वो कारण होता है बेरिंग का खराब होना। यदि बेरिंग खराब होगा तो आपके पंखे में, कूलर में, सबकी मोटर में आवाज आएगी, चाहे वो मोटर कोई भी हो। यहाँ तक कि पानी की मोटर क्यों ना हो, उसमें भी आवाज आएगी अगर उसकी बेरिंग खराब हुई तो। और आपको ये भी बता दूं कि कुछ कूलर के अंदर, कुछ एग्जॉस्ट फैन के अंदर होता है बुश के ऊपर वो घूमता है, और बुश के साथ में लगा हुआ होता है कॉटन, ऑयल कॉटन, जिसके अंदर ऑयल पड़ा हुआ होता है। कॉटन के ऊपर पूरा ऑयल लगा हुआ होता है। जब वो ऑयल सूख जाता है ना, तब आपका वो पंखा या कोई एग्जॉस्ट फैन या फैन कुछ भी हो,
वो आवाज़ करने लगता है। तो उसके लिए तो आप उसमें तेल डाल देंगे ना तो आपकी समस्या दूर हो जाएगी। अगर वो आवाज़ कर रहा है या आपने उसमें तेल डालने में कुछ कमी छोड़ दी है, आवाज़ करते समय भाई सोच रहे चलो आवाज़ है अपने आप बंद हो जाएगी, ये हो जाएगी, वो हो जाएगी, अगर उसे आपने इग्नोर कर लिया ना, बुश वाले पंखों की बात कर रहा हूँ जिसमें बुश लगे हुए होते हैं, चाहे वो कूलर की मोटर हो या एग्जॉस्ट फैन हो। जो सीलिंग फैन होते हैं उनमें तो बुश नहीं आता, उनमें पुराने ज़माने वाले पंखों में आता था, आजकल तो बेरिंग आता है सब में। अगर आपने उस केस में उसे इग्नोर किया ना तो बुश कट जाते हैं। शाफ्ट जो होती है ना, रॉड जिसके ऊपर ब्लेड लगी हुई होती है, उसे बोलते हैं शाफ्ट। अगर वो कट जाती है, वो घिस जाती है आवाज़ करने की वजह से, तो आप उसमें ऑयल भी डालेंगे ना तब भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, फिर भी वो आवाज़ करेगा। क्यों? क्योंकि उसकी शाफ्ट जो है वो कट गई है, घिस गई है, स्क्रैच आ गए उसके ऊपर, इस वजह से वो आवाज़ करेगा। आप ऑयल जितना मर्जी डाल दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो ख़राब हो गए होगा। बुश गर्म होगा, ऑयल सूख जाएगा, वहाँ पे गीलापन नहीं रहेगा, ऑयल की चिकनावट वहाँ पे नहीं रहेगी। बुश के पास में एक कॉटन लगा हुआ होता है जिसके ऊपर हम ऑयल डालते हैं, वो हमेशा भीगी रहती है ऑयल से, और जब पंखा चलता है तो उसके वजह से वो चिकनावट वहाँ पे बनी रहती है। अगर शाफ्ट कट जाएगी या बुश कट जाएगा, अगर शाफ्ट कट जाएगी या उसका बुश कट जाएगा तो आपको वहाँ पे उसकी आवाज़ सुनाई देगी। आपको वहाँ पे तुरंत ही उसके ऊपर एक्शन लेना है। अगर आप उसे इग्नोर करेंगे तो आपका वो नुकसान होगा ही होगा। अब पंखे के केस में क्या होता है कि आवाज़ करने लगता है, तो उस केस में उसका बेरिंग खराब है। उस केस में आप जितना मर्जी ऑयल डाल लीजिए, कुछ नहीं होगा, वो समस्या आपकी सॉल्व होगी ही नहीं। अगर वो आवाज़ कर रहा है तो आपको सिर्फ उसके अंदर बेरिंग चेंज कराने पड़ेंगे। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई ग्रीस लगा दो, ऑयल लगा दो, अपने आप सही हो जाएगा। नहीं होगा, आपको वो पंखा बार बार खुलवाना पड़ेगा, हर 2-3 महीने में खुलवाना पड़ेगा। हो सकता है कि किसी किसी का सक्सेस हो जाए, लेकिन ज़्यादातर केस में वो सक्सेस होता ही नहीं है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है। मैं भी यही सोचता था पहले, जब शुरू में मैंने काम स्टार्ट किया था, भाई ग्रीस व्रीस लगा दिया, थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, थोड़ी सी चिकनावट बना दी वहाँ पे बेरिंग के पास में, तो वो अपना आप काम कर जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है, वो कुछ महीने चलता है, फिर उसके बाद में वही समस्या होती है। तो उस समस्या से बचने के लिए एक ही उपाय है कि आप उसका बेरिंग चेंज करवाइए और प्रॉपर तरीके से वापस उसकी फिटिंग करवाइए। क्योंकि कई बार क्या होता है कि बेरिंग खराब होने की वजह से शाफ्ट जो होती है वो भी घिस जाती है, वहाँ पे जगह बन जाती है, वो बेरिंग के अंदर प्रॉपर तरीके से फिट नहीं बैठती, लूज बैठती है। लूज बैठने की वजह से वो आवाज़ करने लगता है। तो ये चीज़ भी ना हो, उसके लिए प्रॉपर तरीके से उसे रिपेयरिंग करवाइए और बेरिंग चेंज करवा के वापस पंखे को इंस्टॉल करवाइए। ये पंखे के केस की बात बता रहा हूँ जिसमें बेरिंग होता है। तो सीलिंग फैन में भी बेरिंग होते हैं और कूलर की फैन के अंदर भी बेरिंग होते हैं। कुछ मोटर के अंदर बुश मिलेंगे आपको, कुछ मोटर के अंदर आपको बेरिंग मिलेंगे, क्योंकि उसमें दोनों ही क्वालिटी मिलती है। बेरिंग वाले भी मोटर मिलती है, ज़्यादातर आपको बेरिंग वाली मोटर ही मिलेगी। कुछ मोटर जो है वो आपको बुश वाली मोटर मिलेगी। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया कि पंखे में या किसी भी मोटर में आवाज़ क्यों आती है। उसकी बेरिंग खराब होने की वजह से आती है। उसकी शाफ्ट अगर घिस जाती है बेरिंग के अंदर तो उसकी में आवाज़ आती है। अगर उसमें बुश लगा हुआ है, बुश में ऑयल ख़त्म हो गया है तो उसमें आवाज़ आती है। बुश अगर कट गया हो, स्क्रैच आ गए हो घूमने की वजह से, एक दूसरे को टकराने की वजह से, तो उसमें आवाज़ आती है। फिर आप उसमें तेल भी डालेंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो उम्मीद है आपको यहाँ पे समझ में आ गया। फिर भी कन्फ्यूजन हो तो नीचे कमेंट करके इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे भी उसका रिप्लाई करूँगा। उन सब की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो मैं एक ही चीज़ को बार बार बोलता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे सारी चीज़ें समझ में आ गई और आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक ही मेरी मेहनत का फल है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिए ताकि वो भी हमारी इस फैमिली का हिस्सा बन सके और यहाँ से कुछ सीख सके। और चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब वाला लाल बटन दिख रहा होगा, उसे दबा के ब्राउन कर लीजिए और घंटी का बटन दबाइए। जब भी हम नया वीडियो डालेंगे तो आपके मोबाइल की भी घंटी बजेगी। तो थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नया लेकर के, कुछ और इंटरेस्टिंग लेकर के। अपना और अपनों का हमेशा ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, ऑलवेज कीप स्माइलिंग। जय हिंद।